Hi, hello, namaskar and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Farm. इस वीडियो में मैं अपने फार्म का अंदर से ओवरलुक, कंस्ट्रक्शन एंड डिटेल्स में आपको कंप्लीट एंड टू एंड इंफॉर्मेशन दूंगा, जिससे अगर आप चाहें तो आप भी ऐसा कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं. सो देयर वी गो. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. ये हमारे फार्म का एंट्री है. अल्हम्दुलिल्लाह हमारे फार्म पे 5x6 के अराउंड 20 कैबिन्स है. हर कैबिन सामने से ओपन है जहाँ से वो फीड खा सके, और दोनों साइड वुड लगाया गया है कम्प्लीटली पैक, कि बकरा एक दूसरे को ना देखे, क्योंकि कोटा ऐसी ब्रीड है जो एक दूसरे को देख के ज़्यादा अग्रेसिव और गर्म हो जाते हैं, और कभी कभी अपना अग्रेसिवनेस दिखाने के लिए दीवार को मारेंगे या दीवार को अपनी सींग घसेंगे. और कोटे की सींग काफ़ी नाजुक होती है जो ईज़िली टूट सकती है, और सींग की बेसिकली सबसे ज़्यादा खूबसूरती होती है कोटे में. तो लकड़े लगाने का मेन मकसद ये था. सेकेंडली, अगर आप देखेंगे तो मैंने ये पूरा कंस्ट्रक्शन पक्का किया है, जहाँ पे पूरा काम ईंट और सीमेंट से किया गया है, ताकि कोई भी क्लाइमेट का इफ़ेक्ट हमारे फार्म के अंदर के जानवरों को ना इम्पैक्ट करे. चाहे वो ठंडी हो, चाहे वो गर्मी हो, चाहे वो बारिश हो. अगर फार्म की खिड़कियाँ बंद कर दी जाए और दरवाज़े बंद कर दिए जाए तो बाहर का इम्पैक्ट हमारे जानवरों को ना हो, और ख़ासकर बारिश के अंदर जो पानी से तकलीफ़ें होती हैं वो अंदर इम्पैक्ट ना हो, क्योंकि मैंने कंप्लीट फ्लोरिंग भी सीमेंटेड किया है, और सीमेंटेड फ्लोरिंग के ऊपर पैलेट्स रखे जाएंगे जिनके ऊपर बकरे रहेंगे, कि बकरों को सीमेंट की ठंडक से कोई नुकसान ना पहुँचे. और अभी अगर आप देखेंगे हमारे फार्म पे चारों तरफ कंप्लीट एंड प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए खिड़कियाँ भी दी गई है, जो पूरे फार्म को लाइटेड भी करती है. सनलाइट भी आती है, छत से भी सनलाइट आती है क्योंकि ट्रांसपेरेंट ग्लास बिठाया गया है. साइड विंडो से भी प्रॉपर लाइट और हवा आती है. साथ ही साथ मैंने ये 20 बाई 10 के कैबिन्स भी बनाया हूँ, जहाँ पे बच्चों को खुला रख सके, और जैसा कस्सी बकरे हैं उनको खुला रख सके. और इस कंप्लीट कॉन्सेप्ट के अंदर मेरे बड़े भाई, जिनका नाम इमरान भाई है, उनका बहुत हाथ है. आप सब जानते रहेंगे इमरान भाई को. इमरान भाई जेडी फार्म्स के ओनर है. सबसे स्टार्टिंग में मैंने अराउंड 2 साल अपने फैक्ट्री पे बकरे पाला. फिर उसके बाद मैंने अपने घर पे पर्सनली 1-1.5 साल बकरे पाला, और उसके बाद मेरे जितने भी बकरे थे वो सब इमरान भाई के वहाँ पे पले. राउंड अबाउट 4 साल इमरान भाई के वहाँ पे मेरे बकरे थे. तो बॉम्बे के अंदर अगर आप बकरा देना चाहते हैं तो जेडी फार्म इज़ द बेस्ट, बिकॉज़ वो भी हमारे जैसे खाने पीने देखभाल के अंदर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते. सो नाउ कमिंग बैक एट आवर फार्म, ये इन टोटल राउंड अबाउट 3000 स्क्वायर फीट है. शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारा फार्म कम्प्लीटली पैक्ड है, प्रॉपर वेंटिलेटेड है, प्रॉपर लाइटनिंग है. वेंटिलेशन के लिए एग्जॉस्ट फैंस है, पंखे हैं गर्मी के लिए, स्लाइडिंग विंडोज़ है. तो इन शॉर्ट आपके बकरों के लिए ये एक 5 स्टार होटल से कम नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह. तो अगर आप चाहें तो आपके बकरे आप हमारे यहाँ पलाई पे भेज सकते हैं. एंड एट लास्ट मैं आप सबसे फिर एक बार रिक्वेस्ट करूँगा कि जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब HD गोट फार्म्स. एंड अगर आपके कोई भी क्वेरीज़ हो या कोई भी सजेशंस हो, प्लीज़ फील फ्री टू कमेंट, या आप मुझे डायरेक्टली कॉल या व्हाट्सएप पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं. थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो, and take good care of yourself, and see you soon.